हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं आपका अपना जेके गंगवार। एक बार फिर से आपके सामने नई वीडियो में नए इंस्ट्रूमेंट के साथ। आज मैं आपको बताऊंगा कि वेंटिलेटर मोड्स क्या होते हैं। तो मैं आज वेंटिलेटर के मोड आपको डिस्क्राइब करने वाला हूं। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैं बता दूं आपको, वेंटिलेटर में दो टाइप के मोड होते हैं, इन्वेसिव एंड नॉन इन्वेसिव मोड्स। इन्वेसिव मोड्स वो होते हैं जो ट्रैकोस्टोमी करके लगाए जाते हैं, अंदर करके लगाए जाते हैं, जो पेशेंट को अंदर इन्वेसिव तरह से डाले जाते हैं, पेशेंट के अंदर डाले जाते हैं, वो इन्वेसिव मोड होते हैं। और नॉन इन्वेसिव मोड्स वो होते हैं जो अलग से बाईपैप मास्क के थ्रू या बाईपैप के थ्रू दिए जाते हैं, वो नॉन इन्वेसिव मोड्स होते हैं। तो आज की वीडियो में आपके लिए बताऊंगा नॉन इन्वेसिव मोड्स के बारे में। नॉन इन्वेसिव मोड्स वो मोड्स होते हैं जो बाईपैप के थ्रू लगाए जाते हैं, और वेंटिलेटर में भी सारे मोड होते हैं। ये मोड 6 प्रकार के होते हैं। नंबर 1 CPAP, ST, ST, PAC, IBAPS एंड ABAPS। ये सारे मोड्स नॉन इन्वेसिव हैं। ये पेशेंट को मास्क के थ्रू दिए जाते हैं। हालांकि उनको इन्वेसिव तरह से भी दे सकते हैं, बट मोस्टली केसेस में नॉन इन्वेसिव ही इनका तरीका होता है पेशेंट को देने का। तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले एस मोड से। एस मोड का मतलब होता है स्पॉन्टेनियस मोड। स्पॉन्टेनियस पेशेंट अपनी तरफ से कोई इफेक्ट करेगा तभी पेशेंट को ब्रेथ मिलेगी, तो उसे बोलते हैं एस मोड, स्पॉन्टेनियस मोड। दूसरा मोड आता है एसटी मोड। एसटी मोड क्या होता है? इसमें स्पॉन्टेनियस मोड होता है विद टाइम्ड। इसमें टाइम फिक्स कर देते हैं कि, या बैकअप रेट फिक्स कर देते हैं कि इतने सेकंड के बाद पेशेंट को बैकअप जाएगा ब्रेथ का, अगर पेशेंट सांस नहीं ले पाता तो वो होता है एसटी मोड। उसमें रेस्पिरेशन रेट सेट किया जाता है स्पेशली एसटी मोड में। अब उसके बाद आता है आईबैप्स। आईबैप्स बोलते हैं इंटेलिजेंट वॉल्यूम एश्योर्ड प्रेशर मोड। इसमें क्या होता है कि एक टारगेटेड एल्वुलर वेंटिलेशन प्रोवाइड कराते हैं पेशेंट को विद हेल्प ऑफ और वेरिएबल ईपैप एंड आईपैप। आईपैप्स में हम ईपैप की वैल्यू वेरी कर सकते हैं और आईपैप की वैल्यू भी वेरी हो सकती है। वो उसमें क्या होगा कि हम प्रेशर सपोर्ट वेरी करेंगे तो आईपैप ऑटोमेटिकली वेरी करेगा। इफ़ ईपैप इज फिक्स देन इट विल वर्क एज अ एबैप्स। और एबैप्स मोड क्या है? उसमें हम आईपैप की रेंज सेट करते हैं, ईपैप फिक्स होता है और टाइडल वॉल्यूम देते हैं। तो आईबैप्स और एबैप्स में हम टाइडल वॉल्यूम दे सकते हैं, बट इन नॉर्मल एसटी मोड हम लोग टाइडल वॉल्यूम नहीं दे सकते। उसके बाद है टाइम्ड मोड, टी मोड में क्या होता है कि एक टाइम फिक्स कर दिया था, रेस्पिरेशन रेट सेट कर दिया था कि उसी रेस्पिरेशन रेट पे अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट सेट कर दी जाती है, टाइम सेट कर दिया जाता है। उसी के हिसाब से आईपैप ईपैप की वैल्यू पेशेंट को दी जाती है, उसी हिसाब से पेशेंट का रेस्पिरेशन सेट होता है। और उसके बाद आता है CPAP मोड। CPAP मोड जो होता है पेशेंट को इंक्यूबेशन के लिए यूज़ किया जाता है, और जो स्लीप एपनिया के पेशेंट होते हैं उनके लिए भी यूज़ किया जाता है। बट इन द केस ऑफ वेंटिलेटर CPAP को एज ए इंक्यूबेशन के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे पेशेंट के लिए। तो इतने सारे मोड्स होते हैं नॉन इन्वेसिव मोड्स ऑफ वेंटिलेटर। और इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि इन्वेसिव मोड्स कौन कौन से होते हैं और किस किस कंडीशंस में यूज़ की जाए। अगर आपकी कोई क्वेरी है, किसी भी कोई मोड आपको समझ में नहीं आया है, तो आप मेरे को कमेंट करके बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। और आप अगर कोई भी वेंटिलेटर और बाईपैप परचेज़ करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप मुझे वहाँ पर कॉल भी कर सकते हैं, और मैं अपनी साइट का लिंक भी देता हूँ, आप वहाँ से लाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।